हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग देखेंगे कोरेक्स डीएक्स सिरप को। कोरेक्स डीएक्स फाइजर कंपनी से आने वाली एक खांसी की बेहतरीन सिरप है, जिसका उपयोग हम सूखी खांसी में करते हैं। गले में होने वाली एलर्जी के कारण आने वाली खांसी में इसका उपयोग ज़्यादातर किया जाता है। अगर डोज की बात करें तो एडल्ट में इसका डोज 10 ml सुबह और 10 ml शाम को होता है। बाकी आप डॉक्टर की सलाह या उनकी प्रिस्क्रिप्शन पे आप इसे लें। ये सिरप अल्कोहल फ्री है और इसके अंदर कोडीन का भी यूज़ नहीं किया जाता है। वीडियो देखने के लिए थैंक यू वेरी मच।